ये दिखने में खूबसूरत कीट असल में प्रकृति का सबसे खतरनाक माइंड कंट्रोलर है। ये अपने शिकार के रूप में कॉकरोच को चुनती है और हमला पूरी सटीक योजना से करती है। पहला डंक उसके शरीर को कुछ पलों के लिए लकवाग्रस्त कर देता है। दूसरा डंक सीधे उसके दिमाग पर असर करता है ताकि वो भागना ही भूल जाए। अब कॉकरोच जिंदा है मगर उसकी अपनी मर्जी खत्म हो चुकी है। वॉस्प उसे रस्सी की तरह एंटेना पकड़कर अपने बिल तक ले जाती है। यहीं वो अपने अंडे को कॉकरोच पर रख देती है और फिर उसका लार्वा अंदर से उसे जिंदा रखकर धीरे धीरे खाता है। यही है प्रकृति का सबसे क्रूर लेकिन परफेक्ट प्लान। ऐसी और हैरान कर देने वाली साइंस कहानियों के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।